अस्सलामुअलैकुम भाई। तो आज ना मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ अपना बकरा। ये आज हमने ख़रीद लिया ये रहा। इसकी प्राइस है 58,000। ये मिल रहा था 75 का, लेकिन ना कम करा के हमने 58 का ले लिया। और अब हम आपको दिखाने जा रहे हैं गाय। तो ये सारी जगह है हमारी सोसाइटी। जी अभी दोपहर है तो कोई भी नहीं है बाहर। तो अब चले आपको मैं दिखाता हूँ। तो ये मेरे भाई का दोस्त है नादिर। ये मेरे भाई का दोस्त है फहद। ये बहुत शैतान है। तो चले मैं आपको अब दिखाता हूँ गाय काओ। ये आजा फहद। तो ये रही है। ये बहुत ज़्यादा शरीफ है। ये आप नहीं मानते तो ये देखें, कुछ भी नहीं होता। और बकरे भी हैं इधर बहुत ज़्यादा, लेकिन वो सारे गांव में हैं, वो सारे घरों में हैं। और ये लोगों ने इधर खेती बाड़ी की हुई है सारी जगह पे। ये गाय बहुत शरीफ सी है। और ये इन्होंने सब्जियां भी लोगों ने लगाई हुई है बहुत ज़्यादा। ये प्याज होगी, ये भिंडी वगैरह। और आपको और भी चीज़ें दिखाता हूँ। ये गाय ना इन लोगों की है। अभी इन्होंने बाहर रखी हुई है। और ये जो वो वाली बिल्डिंग्स नहीं देख रहे, वो सारा मेरा स्कूल है। हाँ। तो गाइस, आपको ये व्लॉग कैसा लगा है तो आप इसे लाइक कर दीजिएगा, सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अच्छा तो बाय।